क्या आपको भी खर्राटे की समस्या है और खुद के खर्राटे से ही आप डर जाते हो? तो एक बार ये नुस्खा जरूर ट्राई करके देखो। इसको तैयार करने के लिए आपको लेना है 1 कप दूध, 1 चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच पिसा हुआ अदरक, थोड़ा सा दालचीनी पाउडर और उतना ही पिसा हुआ काले मिर्च। इन सबको अच्छे से मिक्स करके 10 मिनट तक धीमी आंच में पकाना है। फिर इसको छान लेना है और रात को सोने से पहले इस ड्रिंक को पीना है। केवल 10 दिन लगातार ऐसा करने से आपके खर्राटे की समस्या दूर हो जाएगी।